यहाँ एक बहुत ही खौफनाक भूतिया कहानी है जो एक पुरानी हवेली के बारे में है। अंधेरी हवेली का रहस्य। यह कहानी एक छोटे से गांव की है जहां के किनारे पर एक पुरानी और विशाल हवेली थी। गांव वाले कहते थे कि उस हवेली में साया रहता है और सूरज ढलने के बाद वहां कोई नहीं जाता। एक चुनौती और साहस। शहर से आए 3 दोस्तों रवि, अमित और स्नेहा ने इस बात को मजाक समझा। उन्होंने शर्त लगाई कि वे पूरी रात उस हवेली में बिताएंगे। वे अपने साथ टॉर्च और कुछ खाने का सामान लेकर रात 11 बजे हवेली के अंदर दाखिल हुए। 2 अजीब शुरुआत। जैसे ही वे अंदर गए, हवेली का भारी लकड़ी का दरवाज़ा अपने आप जोर से बंद हो गया। उन्होंने उसे खोलने की कोशिश की, लेकिन वो टस से मस नहीं हुआ। अमित ने हंसते हुए कहा, पुरानी हवेली है, हवा से बंद हो गया होगा। 3 खौफनाक मंजर। वे हवेली की दूसरी मंजिल पर एक बड़े कमरे में रुके। अचानक स्नेहा को लगा कि कोई उसके पीछे खड़ा है। उसने पीछे मुड़कर देखा तो वहां कोई नहीं था, लेकिन फर्श पर गीले पैरों के निशान बने हुए थे जो दीवार की तरफ जा रहे थे। तभी उन्हें पास के कमरे से एक पुरानी ग्रामोफोन मशीन चलने की आवाज आई। संगीत बहुत ही धीमा और डरावना था। जब रवि उस कमरे में गया तो उसने देखा कि ग्रामोफोन बिना किसी बिजली या सुई के अपने आप घूम रहा था। 4 असली डर। अचानक टॉर्च की रोशनी धुंधली होने लगी। रवि ने देखा कि कमरे के कोने में एक बूढ़ी औरत बैठी है जो अपनी पीठ उनकी तरफ करके कुछ गुनगुना रही थी। अमित ने उसे आवाज दी, दादी जी, आप यहाँ क्या कर रही हैं? जैसे ही वो औरत मुड़ी, तीनों की चीख निकल गई। उस औरत का चेहरा बिल्कुल सपाट था, न आंखें थीं, न नाक और न ही मुंह। वह हवा में तैरते हुए उनकी तरफ बढ़ने लगी। 5 अंत वे तीनों जान बचाकर पीछे की खिड़की की तरफ भागे और दूसरी मंजिल से नीचे कूद गए। खुशकिस्मती से उन्हें गहरी चोट नहीं आई और वे पागलों की तरह भागते हुए गांव पहुंचे। अगली सुबह जब गांव वाले उन्हें वापस उस हवेली के पास ले गए तो उन्होंने देखा कि जिस खिड़की से वे कूदे थे वहां कोई खिड़की ही नहीं थी, वहां सिर्फ एक ठोस दीवार थी। तब उन्हें एहसास हुआ कि कल रात वे इस दुनिया में नहीं बल्कि रूहों की दुनिया में थे। क्या आप ऐसी ही कोई और कहानी सुनना चाहेंगे या किसी खास विषय जैसे हॉन्टेड हाईवे या लिफ्ट वाली चुड़ैल पर कहानी चाहिए?